روا سال کے آخر تک حکومت کو گھر جانا ہوگا. بلاول بھٹو کا مولانا فضل الرحمان کی اخلاقی حمایت جاری رکھنے کا اعلان. بولے اگر دھاندلی نہیں ہوئی تو دوبارہ الیکشن سے ڈر کیسا. ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری دوبارہ سلیکٹ ہوئے ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی کا آصف زرداری کی صحت اور علاج پر اظہار تشویش. لوگوں میں صبر نہیں, تبدیلی آہستہ آہستہ آئے گی. وزیر اعظم کہتے ہیں ابھی 13 ماہ ہوئے ہیں اور یہ پوچھتے ہیں کہ کہاں ہے نیا پاکستان. کاروباری طبقے کی پوری مدد کر رہے ہیں. پولیس کا نظام بھی آہستہ آہستہ تبدیل ہوگا. ٹیکس کا پیسہ عوام کی بہتری کے لیے خرچ کریں گے. قاسم سوری ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کے عہدے پر بحال ہو گئے. نااہلی کے خلاف پی ٹی آئی رہنما کی اپیل پر سماعت. سپریم کورٹ نے الیکشن ٹریبیونل کا فیصلہ معطل کر دیا. اپیل کے فیصلے تک حلقے میں ضمنی الیکشن نہ کرانے کا حکم. علی محمد خان کہتے ہیں بلوچستان کے لیے فخر کی بات ہے کہ ان کا نمائندہ ڈپٹی اسپیکر ہے. جج ویڈیو سکینڈل, سپریم کورٹ میں نواز شریف کی اپیل دائر. انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے ہمارا موقف بھی سنا جائے. سابق وزیر اعظم کی عدالت عظمیٰ سے فیصلے پر نظر ثانی کی صدا. مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ سابق جج کا بیان حلفی جھوٹ پر مبنی ہے. حکومت پر عدالتوں پر اثر انداز ہونے کا الزام لگا دیا. بھارتی وزیر دفاع کا ایف اے ٹی ایف سے متعلق بیان مسترد. ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں کہ بھارت فورم کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہا ہے. پاکستان اپنے تحفظات رکن ممالک کے سامنے رکھ چکا ہے. توقع ہے ایف اے ٹی ایف ارکان دلی سرکار کی سازشوں سے متاثر نہیں ہوں گے. دباؤ میں آ کر مجرمان کو بری کرنے والے جج نے خود کو گولی مار لی. جج کھانا بورن نے مجرمان کے حق میں فیصلہ سنانے کے بعد اپنے سینے پر پستول رکھ کر گولی چلا دی. اور چینی پولیس نے ڈرون کی مدد سے مجرم کو گرفتار کر لیا جو 17 سال سے مفرور تھا اور کسی بھی طرح پولیس کے ہاتھ نہیں آ رہا تھا. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں عثمان جاوید. آج کے بگ سیون میں سب سے پہلے بات کریں گے مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کے حوالے سے. تو مولانا فضل الرحمان نے جب سے دھرنے کا اعلان کیا ہے تب سے وہ لائم لائٹ کا حصہ بنے ہوئے ہیں. ہر طرف انہی کی خبر چل رہی ہے اور خبر یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے کچھ نوٹیفیکیشن بھی سوشل میڈیا کی نظر ہوئے ہیں, لیکن اب اس کی طرف سے رد عمل بھی یہ آیا ہے کہ وہ نوٹیفیکیشن جعلی ہیں. اس سے پہلے یہ نوٹیفیکیشن اصلی قرار دے کر ان پر خاصی تنقید کی جا رہی تھی اور ان کے اوپر جو شرائط لکھی گئی تھی ان پر کافی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا اور ایک خاص مذہبی مقبہ فکر کو ایک خاص لفظوں کے ساتھ نشانہ بنانے کی جو روایت پہلے بھی روا رکھی گئی ہے اس ملک میں اب وہی کی جا رہی تھی. لیکن اگر دوسری جانب نظر ڈالی جائے تو مولانا فضل الرحمان مکمل طور پر اس بات کے لیے تیار ہیں کہ وہ دھرنا دیں گے. تاریخ کا اعلان وہ کر چکے ہیں اور اس کے علاوہ باقی جماعتوں کو وہ اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. خاص طور پر بات کی جائے پاکستان پیپلز پارٹی کی تو وہ اس وقت مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ساتھ کھڑی ہے, لیکن ابھی تک فزیکلی طور پر اس دھرنے میں شامل ہونے کے حوالے سے کچھ کہہ نہیں سکی ہے. صرف اخلاقی حمایت کا بیان دے رہی ہے اور بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی ہر طرح کی حمایت ہم جاری رکھیں گے. اور اس دھرنے کے معاملے پر حکومت کو گھر بھیجنے کا جو بیانیہ مولانا فضل الرحمان لے کر کھڑے تھے, اب بلاول بھٹو بھی ان کے بیانیے کی تصدیق کرتے ہوئے اسی بیانیے کا ساتھ دے رہے ہیں. آج بلاول بھٹو نے یہ بھی کہا ہے کہ حکومت کو گھر جانا ہے اور مولانا فضل الرحمان بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جب تک وہ نہیں جائے گی دھرنا دے کر بیٹھے رہیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ہمیں مولانا فضل الرحمان کی طرح انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور کیا جا رہا ہے, لیکن ہم آج بھی جمہوریت کا مطالبہ کر رہے ہیں. اڈیالہ جیل کے باہر ذرائع ابلاغ
के नुमाइंदों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि वो मौलाना साहब के एहतजाज और धरने की हिमायत करते हैं और इस साल के आखिर तक हुकूमत को जाना पड़ेगा। बिलावल भुट्टो ने कहा कि हुकूमत अपने बातों का पास रखे और मौलाना फजलुर रहमान को कंटेनर फराहम करे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि धरने की सियासत से घर भेजे गए तो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचेगा, लेकिन अगर हुकूमत आसिफ जरदारी को तिब्बी सहूलियात ना देने जैसे इकदाम करेगी तो हम भी धरने पर मजबूर हो जाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने डिप्टी स्पीकर से मुतालिक बात करते हुए कहा कि हमें डिप्टी स्पीकर से मुतालिक आखिरी फैसले का इंतजार है और अगर उन्होंने धांधली नहीं की तो दोबारा इलेक्शन लड़कर वापस आ जाए, डर किस बात का है। उन्होंने कहा कि पहले भी डिप्टी स्पीकर सिलेक्टेड था और अब भी सिलेक्ट हुए हैं, सिलेक्टेड लोग इलेक्शन से डरते हैं और याद सादी की मिसाल हमारे सामने है कि वो दोबारा इलेक्शन जीत कर सामने आए। पीपल्स पार्टी के रहनुमा का कहना था कि अदालती अहकाम के बावजूद आसिफ जरदारी को इलाज की सहूलत नहीं दी गई, जबकि इस हुकूमत ने भारतीय पायलट को इलाज की सहूलतें भी फराहम की थी। इसके अलावा चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि हम अदालतों में अपना केस लड़ते रहेंगे लेकिन समझौते के लिए तैयार नहीं होंगे। अडयाला जेल के बाहर मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि साबिक सदर आसिफ जरदारी बहादुर शख्स हैं और वो अपने मुकदमे से पीछे नहीं हटेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमत की रियासती तशद्दुद पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि जब उनके वालिद को अडयाला जेल मुंतकिल किया गया तो डॉक्टर्स ने कहा कि इन्हें इलाज की जरूरत है, तहम आज तक इन्हें इलाज की सहूलत नहीं दी गई। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा कि कौमी इंतसाब ब्यूरो यानी कि नैब पिम्स और डॉक्टर के इलाज की तजवीज़ जो पिम्स के डॉक्टर हैं वो डॉक्टर इलाज की तजवीज़ दे रही हैं और हुकूमत ऐसा नहीं कर रही, जबकि हुकूमत इसमें ताहाल टालमटोल से काम चला रही है और यही सिलसिला रवा रखे हुए है। साबिक सदर को इंसुलिन के लिए फौज की सहूलत फर्ज की सहूलत भी दी जाएगी। इस हवाले से मजीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया सदाकत अली अब्बासी साहब ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया सदाकत अली अब्बासी से, तहरीके इंसाफ से ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया सदाकत अली अब्बासी साहब आपने वक्त दिया। आप लोग कंटेनर फ्राहम कर रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान आ रहे हैं अब इस्लामाबाद में, खाना भी फ्राहम करेंगे। आज बिलावल भुट्टो भी इसकी बात कर रहे थे, वो कहते खाना फ्राहम करने का आपने कहा था, अपनी बात का पास रखेंगे। जी हम मौलाना फजल रहमान साहब को क्या खिलाएंगे ये तो उनकी उस नीयत पे डिपेंड करता है कि वो सियासी प्रोग्राम करने आ रहे हैं या लोगों को मजहबी तौर पे इस्तेमाल करके हमें यहूदी या गैर मुस्लिम या कोई इस तरह की चीज करने आ रहे हैं। रियासत पाकिस्तान ने ये फैसला कर लिया था कि मजहब को बुनियाद बना के किसी पे भी चढ़ाई करने की इजाजत ना है और ना दी जा सकती है। पहली बात तो यह है कि मौलाना के साथ अपने जो ऑपोजिशन है वो भी उनसे कन्विंस नहीं है, वो उसको कन्विंस नहीं कर पाए और हमें आज भी वीडियोस आ रही हैं कि इनके जो प्रोग्राम हो रहे हैं वो तहफ़्ज़े नामुसे रसालत पे पर्चियों पे चंदा हो रहा है और जो मसाजिद और मेंबर का इस्तेमाल हो रहा है वो लोगों को ये बहकाया जा रहा है मदरसे के बच्चों को कि जी कोई इस्लाम और कुफार की जंग है जिसमें वो इस्लाम की तरफ से आ रहे हैं। ये चीजें सारी हैं, मौलाना का इस्तकबाल तो होगा लेकिन वो किस चीज से होगा ये मौलाना की उस अगले 20 दिनों पर डिपेंड करता है। अगर तो 20 दिनों में मौलाना इमरान खान साहब ने खुद कहा है, कई बार कहा है उन्होंने कि आप आए हम आपको खाना भी देंगे कंटेनर भी देंगे, तो अब क्यों वज़रा जो है बड़े तुंदो तेज बयानात दे रहे हैं कि आपको ऐसा बिठाएंगे आप उठ नहीं पाएंगे, आपकी तवाजो बड़े अच्छे से करेंगे, अब इस तरह के बयानात क्यों दिए जा रहे हैं? फिर मैंने आपको बता दिया कि मौलाना कोई सियासी एजेंडा लेके आए, कोई सियासी मुतालबात लेकर आए, वो तो उनको सियासी तरीके से डील किया जाएगा, लेकिन मौलाना मस्जिदों के बच्चों को और मदरसा के तलबा को ये इसको इस्लाम और कुफार की जंग समझ के उन बच्चों को अगर इस्तेमाल करके सड़कों पे लाएंगे और पीपल्स पार्टी और नू लीग जिनके पास अवामी ताकत नहीं रही, अवामी हमारे नहीं, वो इन स्कूल के इन मदरसा के बच्चों को इस्तेमाल करेंगे और वो नबी पाक की हुर्मत के नाम हैं मदरसों के बच्चों को इस्तेमाल करेंगे, तो आपके साथ आपके सियासी कजन उस वक्त के ताहिरुल कादरी साहब भी बैठे थे, वो भी मदरसे के बच्चों और बच्चियों को भी लेकर आए थे और वो भी करबला का जिक्र किया करते थे वहां पर हुकूमत के खिलाफ, आपके वो सियासी कजन थे तब तो आप उन पर तनकीद नहीं कर रहे थे, अब क्यों मदरसे के बच्चों पर तनकीद कर रहे हैं? पहली बात मैं आपको तस्दीक कर दूं कि वो कोई इस्लाम नाफिज करने नहीं आए थे, अपना फिरके का अपने मसलक का इस्लाम नाफिज करने नहीं आए थे। उनके दफ्तर पे उनके घरों पे पंजाब पुलिस ने गोलियां चलाई थी और उनमें उनके 100 बंदे जख्मी हुए थे और 14 बंदों की शहादत हो गई थी। वो चाहते थे कि उनकी एफआईआर दर्ज हो, हुकूमत वक्त उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज नहीं कर रही थी,
जो मुदयान चाह रहे थे, इसलिए वो अपनी FIR दर्ज करने के लिए अवाम के पास आए थे। वो खालिस्तान एक सियासी इशू था, वो मजहबी इशू नहीं था। उस मदरसे पे हमला हुआ था, जबकि उसके बरक्स मौलाना के साथ ना तो कोई इस किस्म की कोई मामला हुआ है, ना कोई बात है। मौलाना इस्लाम के इस नाम को और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत को, जिन पे हमारी जानें भी कुर्बान है, उसको मिस इंटरप्रेट करके अपने मसलक और अपने फिरके की बुनियाद पे लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं। जो इस वक्त हमें FATF के मसाइल हैं, इस्लामी इंतहा पसंदी का जो दुनिया में एक चर्चा है, और पाकिस्तान को दुनिया जो है वो एक इस्लामी इंतहा पसंदों के नलगे में जो एक नैरेटिव है उसको लाने में, और खुदा न खासा पाकिस्तान पे जो एटमी हथियार हैं उनके बारे में डाउट पैदा करने में मौलाना किरदार अदा कर रहे हैं। लिहाजा इस चीज को तो ठीक है, लेकिन आपको नहीं लगता कि कोई इमीडिएट का किरदार अदा करने वाले होने चाहिए? जिस तरह भुट्टो साहब के दौर में कौसर न्याजी साहब ने जो उनके खिलाफ मजहबी जमातें खड़ी हुई थी उनको इस्तेमाल किया था, उनको कहा था कि कोई आप मीडिएशन करवाएं, तो आपको नहीं लगता कि आपको भी किसी इस मजहबी रहनुमाओं को ही साथ मिलाना चाहिए और इस पर बात करनी चाहिए ताकि वो पहुंचे ही ना? आप लोग तो बाकायदा बयान दे रहे हैं कि वो आकर देखें, हम देखते हैं। देखिए, पिछले दौर में जब मुस्लिम लीग नून से गलती हो गई थी कि आइन में खत्मे नबुवत का जो एक शिक थी हल्फनामे में वो उनसे तब्दील हो गई थी, उसके बदले में उनसे एक सियासी गलती हुई थी, लिहाजा मजहबी एक इशू खड़ा हुआ था। उस इशू को तो ठीक करने के लिए उन्होंने माफिया मांगी, इन्होंने जाके वजाहत की और अपने आप को पॉइंट क्लियर किया, लिहाजा वो एक इशू था जिसपे उन्होंने अपनी वजाहत दी। हमारे दौर में तो ऐसी कोई बात ही नहीं है, कोई इशू ही नहीं है। इमरान खान वजीर आजम पाकिस्तान ने इस्लाम का, नबी पाक की मोहब्बत का, हुर्मत रसूल का, इस्लामोफोबिया के बारे में और मुसलमानों को जो दहशतगर्दी का शिकार किया जा रहा है उसके बारे में जितनी अच्छी नुमाइंदगी की है आज तक कोई मौलवी तो कर नहीं सका। ठीक, हालात में हम क्या मुजाकरात भी कहा जाता है, क्या इशू है, उनकी क्या डिमांड है? उनकी अगर डिमांड यह है कि इमरान खान इकतदार छोड़ दें और आम असेंबली के मेहमान घर बैठ जाए, ये तो उनकी बात, तो इसमें क्या मुजाकरात हो सकते हैं? सदाकत साहब, आप ही के विफाकी वजीर जो हैं, आपके इतिहादी हैं शेख रशीद साहब, वो ये कहते हैं कि अगर 5 लोग को NRO मिल जाए तो ये तमाम धरने खत्म हो जाएंगे, लेकिन इस मामले पर अगर देखा जाए तो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून इखलाकी हिमायती कर रही है, उन्हीं के लोग कैद हैं, वो तो मुतलाशी दिखाई दे सकते हैं, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान का तो कोई कैद नहीं है उनकी पार्टी से, फिर भी वो धरना दे रहे हैं, फिर उनको कैसे डील करेंगे आप? देखिए ना, आपने सवाल का जवाब खुद ही दे दिया कि उनका कोई कैद नहीं है, दूसरा उनका कोई मुतालबा नहीं है। अगर मुतालबा है उनका इलेक्शन का मुतालबा है ना, वो कहते हैं धांधली से हुकूमत आई है। देखिए, दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, अगर कोई ऐसी बात है, जैसे हमने मुतालबा किया था, हमने पहले हम जाके रिटर्न किए, उसके बाद हमने असेंबली में एक करारदाद पेश की, असेंबली में तकाजा किया, हमने एक कमीशन बनाया और उस कमीशन तक हम फॉलो करते रहे, और जब वो कमीशन बन गया हम घर चले गए, हमने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स कराए। इनका तो मुतालबा ही स्टार्ट यहाँ से होता है कि इमरान खान साहब घर जाएं, और तो कोई अगर इनके पास कोई सदाकत साहब 4 हलकों के लिए कहते थे ना नवाशी साहब घर जाएं तभी बात होगी, उसके अलावा बात नहीं होगी, वो तो 4 हलके की बात करते हैं। थोड़ी सुन ले, हमने पहले 1 साल तक 4 हलके मांगे थे कि 4 हलके खोलें, जब उन्होंने नहीं खोला तो फिर हमने उसके बाद तकाजा किया, जब हम फील्ड में आ गए हमने पहले मौका दिया, हमने पहले जलसे किए, हमने अपना इश्यू कौम को बताया कि हमारे साथ ये ज्यादती हो रही है, इस ज्यादती का अदाला की जाए, एक मुतालबा किया, उसके बाद हमारे पे ज्यादती हुई, उसके बाद रिएक्शन में हमने, ये आखिरी मुतालबा था इस्तीफे वाला, उनका तो स्टार्ट ही यहाँ से हो रहा है। हमें ना पूरा मौका दिया कि हमें वो एंगेज करें, अगर कमीशन बना दें, अगर हल्के खोल दें तो हम वापस चले जाएंगे, उनका तो मुतालबा ही है कि जी आप घर चले जाएं। तो ये तो कोई एक पार्टी जिसको 2% वोट मिले वो 98% पे अपनी बात जबरदस्ती अगर इंप्लीमेंट करना चाहती है, उसके लिए आईन और कानून में रास्ते हैं, हम इंशाल्लाह इस्तेमाल करेंगे, और कोई ना धरना होगा ना कोई निकलेगा। क्या किया हुकूमत ने कि उनको कोई रास्ते में रोक लेंगे, आने ही नहीं देंगे, या आने देंगे और कोई रेड जोन रखेंगे, या उनके लिए कोई जगह अलहदा से फ्राहम करेंगे कि यहाँ बैठ जाए बस? देखिए, अभी तक कोई फैसला कोई नहीं हुआ, मैं आपको अपना राजाती राय दे सकता हूँ। मेरी तो राय है कि ऐसे इंतशारियों को तो घर से निकला ही नहीं देना चाहिए, जो जिनका एजेंडा ही यहूदियत और उस पर गया और कुफार और इस्लाम की जंग पे है, और वो लोगों के लिए वो ये कह रहे हैं कि जी वो इस्लाम का परचम लहराने आ रहे हैं यहाँ कुफार की सल्तनत में, तो ये तो उनका उनका एजेंडा ही गलत है। अगर उनका एजेंडा ठीक हो, कोई मुतालबात करें, उनको इंगेज करें, उनको पार्लियामेंट में इंगेज करें, उनके साथ मुजाकरात करें, अभी उनसे क्या मुजाकरात करें? वो हमें वो नामूस रसालत की पर्चियां बांट रहे हैं और हमें वो कहते हैं कि जी ये यहूदी हैं,
तो हम यहाँ पे लास्टली बताइएगा कि जब आप लोग अपोजिशन में थे, आप लोगों ने धरना दिया, तो तब एजेंसियों और इदारों पर बड़े सवालात उठाए जाते थे कि उन्होंने आपका साथ दिया इस मामले पर। अब आप हुकूमत में आए तब भी उन्हीं पर तनकीद की जाती है और खुलकर तनकीद की जाती है उन इदारों पर, तो तहरीक इंसाफ ये तासुर देने में नाकाम क्यों है कि उनके साथ ये इदारे हैं? अभी तक आप लोग ये तासुर दे नहीं पाए, वजह क्या, चाहे आप अपोजिशन में हों या हुकूमत में? मैं इस तरह की जो साजिशी थ्योरीज है उन पर बिलीव नहीं करता। मैं समझता हूँ कि इदारों का अपना काम है, कहीं छोटी मोटी कोई इंडिविजुअल अपनी जगह पे कुछ कर भी सकता होगा, लेकिन हम समझते हैं कि तब भी इदारे अपनी जगह पे थे, आज भी इदारे अपनी जगह पे हैं। तब हमने मुजाहरा किया था, हमारे साथ आवाम थी, लोग थे, लोगों का ख्याल था कि इलेक्शन में धांधली हुई है, और हमें जब धांधली, हमें कहा गया कि धांधली नहीं हुई, हमने केस, हम आ गए, हम वापस चले गए, हमने इलेक्ट्रल रिफॉर्म पे प्रेशर डाला और रिफॉर्म हुए, और 2018 के इलेक्शन इलेक्ट्रल रिफॉर्म के बाद बहुत अच्छे हुए, हम समझते हैं बहुत अच्छे हुए। इसलिए अच्छे हुए कि पीपल्स पार्टी के सिंध में हुकूमत थी वो दोबारा आ गई, पीटीआई जो है वो केपीके में थी दोबारा आ गई, पंजाब में पीटीआई और नून थे, हमारे कुछ वोट बढ़े, उनके कुछ वोट कम हुए, लेकिन नून सीटें तकरीबन ऑलमोस्ट बराबर हैं। तो इस इलेक्शन को फेयर ना कहना बड़ा खुद अनफेयर है, लेकिन बहरहाल हमने एक सियासी जद्दोजहद की और ये मजहबी इंतहा पसंदी के नाम पे, और पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो इसलिए पीछे खामोश है, उनका ख्याल है कि अगर मौलाना को नाकामी हुई तो पीछे हट जाएंगे, और अगर मौलाना को कोई किसी जगह पे मौलाना को रफ्फर डाल सकते हैं तो वो जो है वो उसका बेनिफिट लेंगे। और बड़ी बात, एक और इंपॉर्टेंट बात आपके नाज़रीन के लिए, कि चूंकि मईशत का पहला साल मुश्किल था, उसको हमने स्टेबलाइज किया, अब हम मईशत की ग्रोथ में हैं, और सब समझते हैं कि इमरान खान ने अगर फ्लाइट, इमरान खान ने इकॉनमी को टेक ऑफ करा दिया तो आइंदा इनके बच्चों की भी सियासत खत्म हो जाएगी, लिहाजा ये चाहेंगे किसी न किसी तरह पाकिस्तान की मईशत को रोकें। ठीक है, बहुत मुश्किल फैसले थे वो हो गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका कहना था कि सूरत हाल ये है कि इमरान खान कोशिश कर रहे हैं कि मुल्क को बेहतर किया जाए, लेकिन मौलाना फजल रहमान का कोई एजेंडा नहीं है, वो किसी खास एजेंडे के तहत आ रही हैं, और वो खास एजेंडा यकीनन हुकूमत को गिराना नहीं बल्कि मुल्क को डिस्टेबलाइज करने के हवाले से है। आगे बढ़ते नाज़रीन, बात करते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान की। तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि लोगों में सब्र नहीं है, अभी 13 माह हुए हैं और लोग कहते हैं कहाँ है नया पाकिस्तान। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज एहसास सिलानी लंगर स्कीम का इफ्तिताह किया, और इस मौके पर वज़ीर आज़म की मौन खसूसी डॉक्टर सानिया निश्तर ने बताया कि एहसास सिलानी लंगर स्कीम के तहत रोज़ाना 600 ज़रूरतमंद अफराद को मुफ्त खाना तकसीम किया जाएगा। इसके अलावा इसी मौके पर बात करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अस्पताल बनाते वक्त खुशकिस्मत अफराद से राबता रहा, और एहसास प्रोग्राम गुर्बत कम करने के लिए भी सबसे बड़ा प्रोग्राम है, और इस प्रोग्राम से लंगर खाने के लिए फंड्स देंगे, हमें कमज़ोर तबके की जिम्मेदारी लेनी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारा टैक्स गरीब पर महंगाई करके इकट्ठा किया जाता है, इससे फासले बढ़ रहे हैं, इससे निज़ाम में बरकत नहीं आती, हम इसको उल्टा कर रहे हैं, और हम कारोबारी तबके की मदद से इसलिए करेंगे कि वो पैसा बनाएं और इससे हमारा टैक्स इकट्ठा हो सके, और वो कमज़ोर तबके पर खर्च करेंगे, जिससे कि चीन की मिसाल दी उन्होंने कि चीन ने ऐसा किया, हम भी ऐसा ही करेंगे। उनका कहना था कि हम कारोबारी तबके की पूरी मदद कर रहे हैं, और किसी भी हुकूमत की इंडस्ट्री की ऐसी मदद नहीं की गई जो हम कर रहे हैं। नया पाकिस्तान एक फलाही रियासत होगा जो अब तक नहीं हुआ, लोगों में सब्र नहीं होता, 13 माह हो गए लेकिन लोग कहते हैं कहाँ है नया पाकिस्तान। हमारे लिए मदीना की रियासत आइडियल रियासत है, लेकिन वो पहले दिन नहीं बन गई थी बल्कि एक जिद्दोजहद थी, जिसके बाद ये मुल्क भी बदलेगा और आप देखेंगे कि तब्दीली कैसे आएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मजीद कहा कि जब हम अपने कमज़ोर तबके की मदद करेंगे तो रियासत में बरकत आएगी, और अस्पतालों में तब्दीली आ रही है, पुलिस का निज़ाम तब्दील कर रहे हैं और इस जगह काम कर रहे हैं जहां आम आदमी की जिंदगी बेहतर हो सके, जबकि लोग भूखे सोएंगे तो रियासत में बेबरकती आती है। वज़ीर आज़म इमरान खान इससे पहले भी शेल्टर होम्स का इफ्तिताह भी कर चुके हैं, लाहौर और इसके अलावा दीगर शहरों के अंदर, बड़े शहरों के अंदर जो शेल्टर होम्स हैं उनका इफ्तिताह भी किया जा चुका है, कोशिश की जा रही है, लेकिन इस हवाले से तनकीद भी उन पर उतनी ही ज्यादा हो रही है, क्योंकि टैक्स के मामले पर वो सख्त मुतालबा रखते हैं, और टैक्स के मामले पर एक बोझ जो है वो आम आदमी पर पड़ा है, जिससे उनके घरों के चूल्हे ठंडे हुए हैं, इंडस्ट्रियां बंद हुई हैं, किसी हद तक गैस की और फ्यूलिंग की कीमतें बढ़ने के बायस जो है काफ़ी इंडस्ट्रियां बंद हुई हैं, ख्वाब कपड़े की सनत के हवाले से हों या फिर दीगर ऐसी सनतें हों जिनके अंदर गैस का इस्तेमाल किया जाता है। इससे पहले जब वज़ीर आज़म इमरान खान अपोजिशन का हिस्सा थे तो वो कई ताजर बरादरी
اور جو ان کی الیکٹیبل باڈیز ہوتی ہیں ان کے ساتھ یہ معاہدے کر چکے ہیں، اور نہ صرف معاہدے کر چکے ہیں بلکہ ان سے وعدہ کر چکے تھے کہ جب بھی ہماری حکومت آئے گی تو وہ اس حوالے سے مکمل طور پر کام کریں گے، نہ صرف کام کریں گے بلکہ لوگوں کو سستی گیس دیں گے، اور گیس دینے کے بعد جو عالمی معیار کی چیزیں ہیں ان کی جو قیمتیں ہیں ان کو متعین کیا جائے گا، جبکہ عالمی معیار کی جو منڈیاں ہیں ان کے اندر قیمتوں کا اگر معاملہ ہے ان کو کمپیٹ کیا جا سکے اور پاکستانی پروڈکٹ کو بیچا جا سکے، جس کے بعد پاکستان کی برآمدات اچھی ہوں اور ملک کے اندر پیسہ آ سکے، ریمیٹنس آ سکے۔ لیکن ایسا ہوا نہیں، ہوا یہ کہ گیسولین اور اس کے علاوہ دیگر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھ گئیں، اور نہ صرف وہ بڑھ گئیں بلکہ ٹیکسز بھی بڑھ گئے، اور کئی ایسے نظامات کو رائج کرنے کی کوشش کی گئی جس پر سخت تنقید کا سامنا رہا تحریک انصاف کی حکومت کو۔ ان کے جو فرنٹ بلے باز تھے، جسے عمران خان صاحب اپنا فرنٹ بلے باز کہا کرتے تھے، اپنا اوپنر کہا کرتے تھے فائنانس کے حوالے سے، اسد عمر صاحب، ان کو بھی کچھ ہی دیر بعد ہٹا دیا گیا۔ تحریک انصاف نے ایک سال کے اندر دو دو سپلیمنٹری بجٹ بھی دیے، جس کے بعد ایک ان کا ایئرلی بجٹ آیا اور اس پر بھی اب عوام کو تشویش کا اظہار ہے، لیکن وزیراعظم عمران خان مکمل طور پر کوشش کر رہے ہیں اور یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ وہ غریب لوگوں کے لیے کام کر رہے ہیں۔ نئے پاکستان کے معاملے پر وہ کہتے ہیں کہ وہ کوشش کر رہے ہیں۔ اصلاحات کی بات کرتے ہوئے وزیراعظم عمران خان نے یہ کہا کہ لوگ اصلاحات کی بات کر رہے ہیں، پولیس کے اندر جو اصلاحات ہیں اس کے بعد خود تحریک انصاف نے سب سے زیادہ کی۔ آج وزیراعظم عمران خان نے اس کے حوالے سے بھی بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ پولیس کے اندر جو اصلاحات ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ آئیں گی اور وقت کے ساتھ ساتھ یہ معاملات بڑھیں گے۔ اس سے پہلے تحریک انصاف خود وقت دیتی رہی کہ 6 مہینے کے اندر تبدیلی آ جائے گی، ایک سال میں 100 دنوں کا انہوں نے پلان پہلے پیش کیا، اس کے بعد انہوں نے 6 مہینے کی بات کی، اس کے بعد انہوں نے 1 سال کی بات کی، اور اب وزیراعظم عمران خان 13 ماہ کی بات کر رہے ہیں۔ مزید اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ کارکردگی بہتر ہوتی ہے یا پھر 2 سال کے بعد یا 3 سال کے بعد یہ پھر سننے کو ملے گا کہ ہماری کارکردگی بہتر ہوگی، یا 5 سال میں تبدیلی نہیں آتی، یا اتنے وقت میں تبدیلی نہیں آتی، کیونکہ لوگ وزیراعظم عمران خان اور تحریک انصاف کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ کیونکہ خان صاحب جب کنٹینر پہ تھے تو وہ ایسی تقاریر کیا کرتے تھے جس کے بارے میں اکثر کہا جاتا تھا کہ لوگوں کی مورالز جو ہیں وہ بہت ہائی کر دیے گئے ہیں، جس کے بعد ان کی امیدیں بھی اتنی ہی ہائی ہو گئی تحریک انصاف سے، جو کہ ان کے لیے پوری کرنا مشکل ہو گئیں، اور ایک دم سے جو تبدیلیاں کی گئیں ان کی وزارتوں کے اندر وہ ایک بڑا معاملہ تھا، اس پر بھی لوگوں نے تشویش کا اظہار کیا۔ اس کے علاوہ پیٹرولیم مصنوعات کی بات کی جائے خاص طور پر تو لوگوں کی جو ریفیولنگ تھی اس کے اندر مسئلے مسائل پیدا ہوئے، لوگوں کی اپنی سواری کے اندر جو انہوں نے استعمال کرنا تھا گیسولین کی اشیاء کو، ان کی قیمتوں کا بڑھ جانا ان کے اخراجات کے بڑھ جانے میں شامل ہوا۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے پنجاب کے اندر تو میٹرو بسز کے کرایے بڑھا دیے گئے، اشیاء خود نوش کی قیمتیں بڑھا دی گئیں، اس کے علاوہ جو دوسرے اخراجات ہیں ان کو بہت زیادہ بڑھا دیا گیا۔ خود وزیراعظم عمران خان جب وزیراعظم ہاؤس میں رہے انہوں نے کہا تھا کہ وہ تمام تر گاڑیوں کو سیل کر رہے ہیں، نیلام کر رہے ہیں، انہوں نے نیلام کیا بھی، لیکن دوسرے شاہی خرچ کی اگر بات کی جائے تو کئی جگہوں پر شاہی خرچ کیے گئے، پنجاب اسمبلی کی تنخواہیں بڑھائی گئیں جسے بعد میں وزیراعظم عمران خان کے کہنے پر کم کیا گیا، لیکن یہ صورتحال کب تک برقرار رہے گی؟ کیا وزیراعظم خود ہی تمام چیزوں کا نوٹس لیں گے؟ اس سے پہلے وزیراعظم عمران خان ٹاسک فورس بنایا کرتے تھے جو کہ اس تمام تر کام کو دیکھیں گی، ٹاسک فورس نے کام نہیں کیا، ان کی تبدیلیوں کے حوالے سے کہا جاتا تھا کہ وہ کام کریں گی، وہ ان کے حوالے سے ایجنڈا دیں گی اور ان کے حوالے سے بل تیار کریں گی جو ٹاسک فورس ہوں گی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، اور صورتحال یہ رہی کہ ابھی تک وزیراعظم عمران خان کو خود پبلکلی جو معاملات ہیں جو کہ بہت زیادہ سوشلائز ہو جاتے ہیں ان پر خود انٹروین کرنا پڑتا ہے۔ اگر یہی صورتحال رہی تو وہ جب تنقید کیا کرتے تھے خود شہباز شریف صاحب پر کہ وہ شو بازی کرتے ہیں، تو عمران خان صاحب پر بھی یہی الزام لگے گا، کیونکہ ابھی تک تو ان کے اوپر جو الزام لگ رہا ہے وہ صرف اور صرف یو ٹرن کے حوالے سے ہے، لیکن اگر یہ معاملہ آگے بڑھتا رہا تو یقیناً مشکلات کا سامنا تحریک انصاف کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ وزیراعظم عمران خان نے آج بھی اپنے عہدے کا ذکر کیا اور اپنا وعدہ دہراتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ابھی 13 ماہ ہوئے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ نیا پاکستان ابھی نہیں بن سکا اور اتنی جلدی کیوں نہیں بنتا، ان کا کہنا تھا کہ وقت لگتا ہے چیزوں کو بڑھتے ہوئے اور وقت کے ساتھ ساتھ ہی چیزیں آگے بڑھتی ہیں۔ آج ایک فلاحی ادارے کے معاملے پر افتتاح کرتے ہوئے اس موقع پر بات کرتے ہوئے وزیراعظم عمران خان نے کہا کہ اسپتال بناتے وقت خوش قسمت افراد سے رابطہ رہا ہے اور احساس پروگرام غربت کم کرنے کا سب سے بڑا پروگرام ہے، اس پروگرام سے لنگر خانے کے لیے فنڈ دیں گے، جبکہ ہمیں کمزور طبقے کی ذمہ داری اٹھانی ہے،
इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि हम सारा टैक्स गरीब के ऊपर लगाते हैं, जिसके बाद महंगाई होती है, टैक्स इकट्ठा किया जाता है, लेकिन इससे फासले अमीर और गरीब तबके के दरमियान बढ़ रहे हैं, इससे निज़ाम में बरकत नहीं आती और हम इसको उल्टा कर रहे हैं, जबकि कारोबारी तबके की मदद के लिए तैयार हैं और कर भी रहे हैं ताकि वो पैसा बनाएं और इससे हमारा टैक्स इकट्ठा हो और वो कमज़ोर तबके पर खर्च करें, जैसा कि चीन ने किया। चीन की मिसालें वो बार बार देते रहे और अब भी वो चीन की मिसाल देते हैं। उनका कहना था कि हम कारोबारी तबके की पूरी मदद कर रहे हैं, लेकिन कभी किसी हुकूमत ने इंडस्ट्री के लिए ऐसी मदद नहीं की जो हम कर रहे हैं। नया पाकिस्तान एक फलाही रियासत होगा जो अब तक नहीं हुआ। लोगों में सब्र नहीं होता, 13 माह हुए हैं और लोग कहते हैं कि नया पाकिस्तान नहीं बन सका। हमारे लिए मदीना की रियासत आइडियल रियासत है, लेकिन वो पहले दिन नहीं बन गई थी जबकि एक जिद्दोजहद का हिस्सा थी। उनका कहना था ये मुल्क बदलेगा और तमाम लोग देखेंगे कि ये मुल्क बदला, ना सिर्फ बदला बल्कि अपने पाँव पर खड़ा भी होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मजीद कहा कि जब हम अपने कमज़ोर तबके की मदद करेंगे तो रियासत में बरकत आएगी और अस्पतालों में तब्दीली आ रही है, पुलिस का निज़ाम तब्दील कर रहे हैं और हर इस जगह पर काम कर रहे हैं जहां आम आदमी की ज़िंदगी बेहतर हो सके। जब लोग भूख में सोएंगे तो रियासत में बरकती आएगी और हालात ऐसे ही रहेंगे। तहरीक इंसाफ की हुकूमत पर अपोजिशन भी काफ़ी तनकीद कर रही है। महंगाई के हवाले से तहरीक इंसाफ को सबसे बड़ा चैलेंज फेस करना पड़ रहा है। खुद तहरीक इंसाफ मईशत को अपने लिए सबसे बड़ा चैलेंज करार देती रही और कहती रही कि हमने मुकम्मल तैयारी कर रखी है। और इस हवाले से असद उमर कई जगहों पर मीडिया पर सामने आए, उन्होंने बात भी की जब वो अपोजिशन का हिस्सा थे, लेकिन हुकूमत में आते ही वो IMF के पास जाना भी तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा सवाल निशान पैदा हुआ। इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान ने काफ़ी कोशिश की कि वो IMF के पास ना जाएं, जिसकी वजह से एक ऐसा सूरत हाल रही मार्केट के अंदर के शायद डिस्टेबलाइजेशन रहेगी, जिसके बाद ये दिखाई दिया कि मुल्क के अंदर स्टॉक मार्केट गिर गई, जिसके बाद कई कीमतों की अशियाँ थी वो बढ़ गई और इसके अलावा कई मामलों पर देखा गया कि मंदी का रुझान रहा। कारोबार की सूरत हाल ये है कि वहाँ पर जब नया निज़ाम लागू करने की कोशिश की गई तो लोग सड़कों पर निकल आए, एहतजाज किया गया। इसके अलावा अब अगर सूरत हाल देखी जाए तो अब भी ताजरों के दरमियान एक तशवीश का इजहार किया जा रहा है। इंडस्ट्री जो है, खुद तो वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि कोशिश की जा रही है, लेकिन सूरत हाल बेहतर हो नहीं रही और मामलात अभी तक इसी सूरत हाल के हवाले से आगे बढ़े हैं। नाज़रीन आगे बढ़ते हैं और कुछ बात करते हैं कासिम सूरी के हवाले से, लेकिन इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया अखवंतज़ादा चट्टान साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया अखवंतज़ादा साहब, आपने वक्त दिया। सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब कोशिश कर रहे हैं और वो कहते हैं कि मुल्क में गरीब तबके को ऊपर उठाएंगे, चीन की मिसाल वो देते हैं। आप लोग बड़े नाउमीद दिखाई देते हैं इमरान खान साहब से, वजह क्या है? हालांकि 12-13 साल तो पीपल्स पार्टी को भी हो गए हैं सिंध के अंदर, वहाँ पर भी ये इसी तरह के हालात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, गरीब अवाम पे तो रोज बरोज ये मौजूदा हुकूमत बोझ डालते हैं, टैक्सों में इजाफा करते हैं, गैस में इजाफा करते हैं, किसी की तनख्वाहों को नहीं बढ़ाया, किसी के पेंशन को नहीं बढ़ाया। अभी तक जितना उन्होंने दिया है, बेनिफिट्स दिया है, वो तो कारखानादारों को दिया है, वो तो सरमाएदारों को दिया है। कभी इनके लिए एमनेस्टी लेके आते हैं, कभी इनके पैसे देते हैं। तो गरीब अवाम तो रो रही है, गरीब अवाम तो रुल गए, गरीब अवाम को तो अभी तक कुछ नहीं मिला है। वो गरीब तो खुदकशी पे मजबूर है। मेडिसिन की कीमत है, आप देख ले, आप जो प्राइवेट सरकारी हॉस्पिटल थे उनको प्राइवेट कर रही है, एजुकेशन का भी छीन रही है। मुझे तो कोई इस तरह का कोई इकदाम नजर नहीं आया जो गरीब अवाम के लिए हुआ है। नहीं, आपको इस हवाले से मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि हुकूमत तो कह रही है कि हमें 13 माह हुए हैं, यकीनन वो इस नाकामी का भी इजहार कर रहे हैं। वो कह रहे हैं 13 माह में कोई तब्दीली आती नहीं है, हम कोशिश कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी भी बड़ी तनकीद कर रही है, 13 साल तकरीबन, अब उनको 12 साल तकरीबन हो गए हैं सिंध के अंदर, कंजेक्टिवली हो गए हैं, तो वहाँ भी कोई हालात बेहतर नहीं है, वहाँ पर भी इसी तरह के हालात हैं। तो फिर किस तरह से पीपल्स पार्टी तनकीद करती है खान साहब पे? जी, सबसे पहले बात तो ये कि अगर आप सुबह सिंध की बात कर रहे हैं तो सुबह सिंध के हालात बहुत बेहतर हैं। आप कराची की बात कर रहे हैं तो कराची में भी हालात बहुत बेहतर हो रहे हैं। जिस टाइम हमें हुकूमत मिला था तो पठान उर्दू स्पीकिंग के इलाके से नहीं गुजर सकते थे, पंजाबी सिंधी के इलाके से नहीं गुजर सकते थे, उर्दू स्पीकिंग पठानों के इलाके से नहीं गुजर सकते थे। फिर इसके बाद वो हमने एक टेबल पर जब बैठाया और फारूक सत्तार को और शाह सईद को और वो मसले हल की, तो फिर टारगेट किलिंग, फिर इसके बाद जो जो हालात थे वो आपको याद है। इंशाल्लाह ताला आपका कराची का सफाई का जो रहता है वो भी हो जाएगा।
लेकिन कराची में जिन लोगों का मैंडेट है, जो इंपीएज है, जो एमएनएज है, इनका हक बनता है कि वो भी कोई काम करे, और फेडरल गवर्नमेंट का भी हक बनता है, क्योंकि कराची सारे पाकिस्तान को वोट जनरेट करके देते हैं, और फेडरल गवर्नमेंट का भी हक बनता है कि कराची तो आपको नहीं लगता कि इस तरह के फिर धरने नहीं देने चाहिए, इस तरह के धरनों की हिमायतें नहीं करनी चाहिए? सिर्फ 13 माह हुए हैं उन्हें, और आप कह रहे हैं कि धरना देके हुकूमत को घर भी भेज देंगे, क्या वजह क्या है? देखिए जी, सबसे पहले बात तो ये कि इन्होंने खुद दावे किए थे कि 100 दिन के अंदर अंदर आप लोग इंडिकेटर देख लेंगे, और उन्होंने तो बड़े बड़े दावे किए थे, 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया था, 50 लाख घरों का वादा किया था, पेट्रोल को 40 तक लाने का वादा किया था, डॉलर को 40-45 तक लाने का दावा किया था, लेकिन अभी तक किसी भी सेक्टर में हमें कोई इंडिकेटर नजर नहीं आया। 15 महीने कोई कम टाइम नहीं है एक हुकूमत के लिए, 15 महीने में इसका इंडिकेटर आ जाए कि ये हुकूमत किस तरफ जा रही है। इसके जो इंडिकेटर आ रही है वो सारी तबाही इस मुल्क के और इदारों की तबाही की तरफ जा रही है। उन्होंने ये भी वादा किया था कि वो तमाम करप्ट लोगों को जेलों में डालेंगे, तो आपको लगता है जो जेल में चले गए करप्ट लोग, जो इंतखाब अंजाते सदर इसहाक साहब के दौर में जिस तरह का हुआ था, फिर जो सैफुर्रहमान के दौर में हुआ था, जो मुशरफ के दौर में हुआ था, जो चौधरी निसार के दौर में हुआ था, अपने सियासी मुखालिफिन को तो जेलों में डालते हैं, लेकिन इनके जो अपने लोग हैं, जो 27-28 ऐसे लोग हैं कि या मुशीर है या वजीर है या स्पीकर है या बड़े बड़े मनसब पे हैं, इनके खसूसी दोस्त हैं, इनके केसेस तो आपने खुद सुना होगा, वो जो चौधरी साहब ने कालम लिखा था और नेप चेयरमैन का, और नेप चेयरमैन ने खुद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था कि मुझ पर दबाव है कि फिरदौस अशरफ़वान के केस को दबाए, बाबरावान के केस के ऊपर मुझ पर दबाव है, और अगर मैं हुकूमत के करप्शन पे एक्शन ले लूं तो ये हुकूमत तो 2 दिन में खत्म हो जाएगा। तो इनके जो अपने लोग हैं, इनके जो इल्जाम है, इसके खिलाफ तो कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। अपोजिशन पे इल्जाम आ जाते हैं तो पहले उसको पकड़ते हैं, फिर इसकी तहकीकात शुरू कर देते हैं कि उन्होंने क्या जुर्म किया है, क्या करप्शन किया है। शुक्रिया। और अभी तक कोई चिटान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, उनका कहना था कि सूरत हाल ये है कि हुकूमत अपने वादे पूरे कर नहीं रही, इस वजह से हुकूमत को इस हाल से सोचना होगा। यू टर्न के बाद उन्होंने एक बार फिर से की, जो कि खान साहब पर बहुत ज्यादा इल्जाम लगता है, लेकिन इमरान खान साहब पर उम्मीद दिखाई देते हैं। वो कहते हैं 13 माह हुए हैं हुकूमत को, और वो तमाम चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ाएंगे और नया पाकिस्तान बना कर दिखाएंगे। मजीद खबरें भी नाज़रीन शामिल करेंगे कासिम सूरी के हवाले से, और जज वीडियो स्कैंडल के हवाले से भी खबरें आज हैं, इस पर मजीद बात करेंगे। वक्त ब्रेक करके जाइए, कि हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, कुछ बात करते हैं कासिम सूरी के हवाले से। तो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने क्वेटा से तहरीक इंसाफ के रुकने असम्बली और कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के इंतखाब को कलदम करार दिए जाने के फैसले के खिलाफ हुक्म इम्तना जारी कर दिया। पाकिस्तान में होने वाले आम इंतखाबात के 14 माह बाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने गुज़िश्ता माह क्वेटा के हल्का NX-265 से मुतल्लिक इंतखाबी उज़रदारी पर फैसला सुनाते हुए डिप्टी स्पीकर का कौमी असम्बली कासिम सूरी को बतौर MNA कामयाबी को कलअज़म करार दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को इस हल्के में ज़िमनी इंतखाबात से मुतल्लिक शेड्यूल जारी करने से भी रोक दिया था। अदालत उज़्मा ने इस फैसले के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मंजूर करते हुए हुक्म दिया कि जब तक इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त पर फैसला नहीं हो जाता, इस वक्त तक मुतलका हल्के में ज़िमनी इंतखाबात ना करवाए जाए। अदालत के फैसले के बाद कासिम सूरी रुकने असम्बली के साथ डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली के अहदे पर भी बरकरार रहेंगे। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने पीर को, यानी कि आज के रोज, इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ कासिम सूरी की अपील पर समाअत की। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सीनियर सियासतदान मीर लश्कर रईसानी साहब ने। बहुत शुक्रिया मीर साहब, आपने वक्त दिया। कासिम सूरी साहब अपने अहदे पर बहाल हो गए हैं, अपोजिशन की पार्टियां तनकीद कर रही हैं, आपका क्या मौकफ है? देखिए, बात यह है कि असल में हमारा जदोजहद एक जमहूरी जदोजहद है, ताकि हम अपने सूबे के लोगों के वकार और इज्जत और उनके तरक्की के लिए काम कर सकें। ये छोटे मोटे बहालियां कोई ज्यादा फर्क नहीं करते हैं। अब बात यह कि इसके बाद यकीनन हम
सुप्रीम कोर्ट में अपना जवाब दावा दाखिल करेंगे और इस केस को मुकम्मल तौर पे अपने तमाम एनर्जी के साथ लड़ेंगे और इंशाल्लाह हम अपना हक हासिल करेंगे। मिर साहब, आप इनके साथ इंतखाबात में बलूचिस्तान में मुखालिफत से लड़ रहे थे, इनकी आपको क्या तहफ़ुज़ात हैं, हल्के में मामला क्या है, वजह क्या है कि आपको इतने तहफ़ुज़ात हैं इनके ऊपर? देखिए, बात यह कि जहां पूरे पाकिस्तान में शिकायत है कि इलेक्शन शफाफ नहीं हुए, तो इस किस्म की शिकायतें हमें थी और हम पिटिशन हमने दायर किया कि नादरा इन वोटर को वेरीफाई करे और चेक करे, और उसके बाद नादरा का जो रिपोर्ट आया है अगर आप उसको देख लें फिर आपको अंदाजा होगा कि शिकायतें किस नौयत की। तो आपको अभी लगता है ऐसा कि जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने इस फैसले को तकरीबन 13 माह के अंदर सुनाया है, तो सुप्रीम कोर्ट का मामला भी इतना लंबा चलेगा कि आधा टेन्योर या टर्म जो है इस हुकूमत की गुजर जाएगी, या आप समझते हैं कि फौरी फैसला हो जाएगा, या आपको इस हवाले से क्या मौकफ रखते हैं? देखिए, एक तो हमने अपने स्ट्रगल से प्रूव किया कि यह इलेक्शन शफाफ नहीं था और इसका सबूत तक रिपोर्ट है। हम पॉलिटिकल वर्कर हैं, अपने समाज के बेहतरी के लिए स्ट्रगल करते हैं, उम्मीद है कि जल्दी फैसला होगा और इसीलिए इसी उम्मीद से हम पिटिशन में गए और अल्लाह पाक ने हमें कामयाबी दी, उम्मीद है कि जल्दी फैसला होगा। लेकिन आपको इस हवाले से कोई तश्वीश नहीं है कि अदालत ने गैर मुइना मुद्दत तक के लिए इस केस को मुलतवी कर दिया है? आपको याद होगा कि सबका जो टेन्योर था हुकूमत का, मुस्लिम लीग नून का, उसके अंदर भी कई ऐसे केसेस थे जो तकरीबन 4-4 साल तक चलते रहे लेकिन उनके फैसले नहीं आ सके। देखिए, पाकिस्तान के जो सियासी और तमाम मामलात की तारीख को देखें, इस किस्म के बड़े किस्सों से भरा पड़ा है। अगर हम नाउमीद हों और खामोश हो के घर बैठे तो इस मुल्क में पॉलिटिकल चेंज को हम फिर नहीं ला सकेंगे। हम पुरुमीद हैं कि जिस स्ट्रगल में हम गए उसको आगे बढ़ाएंगे और कामयाबी मिलेगी। तो आपके अब तहफ़ुज़ात हैं आज जो सुप्रीम कोर्ट है उसके हवाले से कि एग्जैक्टली आपके तहफ़ुज़ात हैं क्या, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने ऑलरेडी 13 माह के बाद ज़ाहिर आपको सुना है, सुन के ही आपको फैसला दिया है, लेकिन फौरी तौर पर स्टे आ जाना, क्या आपकी तरफ से केस की कमजोरी थी, आपके वकील ने तैयारी नहीं की थी, या क्या वजह थी? जी नहीं, मैं असल में क्वेटा में था और ये सुप्रीम कोर्ट का जो रिपोर्ट था वो हमें लेट मिला। मैं आज पेश हुआ, कल आया हूँ क्वेटा से, इंशाल्लाह हम तैयारी करके अब अपने पूरे केस को लड़ेंगे। इतना बड़ा इशू नहीं था कि इनको स्टे मिला है, लेकिन केस सुना जाएगा ये असल इशू है और इंशाल्लाह कुछ अरसे बाद हम अपना केस लड़ेंगे और बहुत ही एनर्जी से और इंशाल्लाह कामयाबी हासिल होगी। आपके हक में आज बिलावल भुट्टो ने भी आवाज उठाई है, वो कह रहे हैं कि कासिम सूरी साहब पहले सिलेक्ट थे और अब भी सिलेक्टेड हैं। आप भी ये समझते हैं कि आप समझते हैं कि वाकई वो इलेक्ट होकर आए थे, बाकी जो इंतखाबी उज़रदारी है वो अपनी जगह बरकरार है, लेकिन बाकायदा तौर पर उन्होंने हल्के से वोट लिए थे? जिस तरीके से उनको सिलेक्टेड लफ्ज से चिढ़ था, तो ये तो बात क्लियर हो रहा है कि उनको कहीं ना कहीं जो उनको तो अपने लीडर के लिए चिढ़ थी ना, वो कहते थे इमरान खान साहब को सिलेक्टेड ना कहें, उनको बेशक आप कहते रहे। नहीं, उनको चिढ़ इसीलिए था कि शायद उन पे भी ये बात उठे। बिलावल भुट्टो साहब ने तो यकीनन एक अमूमी बात किया होगा, मेरे लिए नहीं किया है, लेकिन बात ये कि नादरा की रिपोर्ट ने इसे प्रूफ किया है, मगर आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला करता है। हम उसके इंतजार में कि अपना केस हम तैयार करके जवाब दाखिल करेंगे, उसके बाद केस लड़ेंगे, तो आप ही आ जाएं सुप्रीम कोर्ट में, देखें क्या होता है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सीनियर सियासतदान मीर असगर रईसानी साहब हमारे साथ मौजूद थे, उनके सवाले से कहना था कासिम सूरी साहब के वो मुखालफत में 2018 में इलेक्शन लड़ रहे थे, उन्हीं की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन ने फैसला सुनाया था। इलेक्शन कमीशन का फैसला तकरीबन 13 माह के अंदर आया, लेकिन इसके बाद अब जो सूरत हाल है, सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी ने, जहाँ से उनको रिलीफ मिला, और अब गैर मुइना मुद्दत तक के लिए समात मुलतवी कर दी गई है, और सूरत हाल ये है कि अहदे पर दोबारा बरकरार हैं कासिम सूरी साहब। इससे पहले अपोजिशन पार्टियों को अक्सर
اکثر ڈانٹ پلانے میں وہ خاصے فیمس دکھائی دیتے تھے، کیونکہ ان کی وجہ سے کئی بار اجلاس ملتوی ہوا، اپوزیشن بینچ چھوڑ کر چلی گئی۔ اس کے علاوہ کئی ایسی صورتحال پیش ہوئی قومی اسمبلی کے اندر جس کے اندر کافی زیادہ تکرار ہوئی، جس کے بارے میں قاسم سوری صاحب سے بھی یہ مطالبہ کیا جاتا رہا کہ وہ جانبداری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، لہٰذا انہیں استعفیٰ دینا چاہیے، سیٹ کو چھوڑنا چاہیے، جس پر آج بلاول بھٹو نے بھی تنقید کی اور کہا کہ یہ پہلے بھی سلیکٹڈ تھے اب بھی سلیکٹڈ ہیں۔ آگے بڑھتے ناظرین، کچھ بات کرتے ہیں جج ویڈیو اسکینڈل کے حوالے سے۔ تو یہ معاملہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کو اس ویڈیو کے بعد سے بہت زیادہ تحفظات تھے اور بہت زیادہ یہ پر امید تھے کہ اس میں خاصا ان کو ریلیف ملے گا۔ جب مریم نواز صاحبہ نے اپنے جو مسلم لیگ نون کے کئی اہم رہنماؤں کو ساتھ بٹھا کر یہ پریس کانفرنس کی تھی، تو اس کے بعد خاصی امید انہوں نے ظاہر کی تھی اور فی الفور مطالبہ کیا تھا کہ نواز شریف صاحب کو چھوڑ دیا جائے، کیونکہ یہ تمام تر کیس جو ہے اس پر تحولات اڑتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد صورتحال جج ویڈیو سکینڈل کی اگر دیکھی جائے تو صرف اس ویڈیو کو بنانے، اس ویڈیو کا فرانزک کرانے اور اس حوالے سے ہی باتیں ہوتی رہیں۔ حکومت بھی پہلے کہتی رہی کہ وہ خود ویڈیو کا فرانزک کرائیں گے، بعد میں انہوں نے انکار کر دیا، خود پہلے کہتے رہے کہ ہم وہ اس سارے معاملے کو چیک کریں گے، بعد میں انہوں نے سارا معاملہ عدالتوں پر ڈال دیا، لیکن عدالتیں بھی بڑے محتاط طریقے سے اس کیس کو دیکھتی رہیں، سپریم کورٹ اس معاملے کو بڑے ہی محتاط طریقے سے دیکھتی رہیں اور کوشش کرتی رہیں کہ کسی بھی قسم کا ایسا فیصلہ نہ ہو جائے جس سے عدالتوں کے معاملات پر سوالیہ نشان اٹھے۔ لیکن مسلم لیگ نون اس سارے دورانیے کے اندر بار بار میڈیاز پر اور تمام فورمز پر یہ مطالبہ کرتی رہی کہ نواز شریف صاحب کو اس حوالے سے رہا کیا جائے، ان کے کیسز کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں اور یہ وہی جج ہیں جنہوں نے سزا بھی سنائی ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کو، جس کی وجہ سے وہ جیل میں سزا بھی کاٹ رہے ہیں۔ ان پر خاصی بڑی تنقید ہوتی تھی مسلم لیگ نون پر کہ آپ اس چیز کا اگر فائدہ لینا چاہتے ہیں تو باقاعدہ درخواست دیں، ایسی کوئی بات سامنے آ نہیں رہی تھی، لیکن اب باقاعدہ طور پر درخواست دی گئی ہے اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے بھی جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں میاں نواز شریف کو لذیذیہ کے معاملہ جو ہے اس مقدمے میں احتساب عدالت کی طرف سے دی گئی سزا کے خلاف اپیلوں کی سماعت شروع کی تھی۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے کامران مرزا صاحب نے، ماہر قانون ہیں، بہت شکریہ کامران مرزا صاحب آپ نے وقت دیا۔ نواز شریف صاحب نے جو جج ویڈیو سکینڈل ہے اس پہ مریم نواز صاحبہ نے جب پہلی پریس کانفرنس کی تھی باقاعدہ طور پر انہوں نے کہا تھا کہ فی الفور رہا کیا جائے، لیکن ان پر بڑی تنقید ہوتی رہی کہ باقاعدہ کوئی درخواست نہیں دی گئی، صرف میڈیا کی حد تک یہ بات موجود تھی، لیکن اب یہ معاملہ عدالت تک چلا گیا ہے، درخواست باقاعدہ طور پر دے دی گئی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس ویڈیو کا کتنا فائدہ ہو سکتا ہے مسلم لیگ نون کو؟ دیکھیے، یہ جو درخواست دی گئی ہے جو میرا علم ہے اس کے مطابق اپلیکیشن فارم کی گئی ہے، اس میں ان کے مطابق شاید کچھ ایسی آبزرویشن آ گئی ہیں کہ جو ان کی اپیل کو افیکٹ کرتی ہوں گی سپریم کورٹ کی طرف سے، حالانکہ وہ پارٹی نہیں تھے، عدالت کے سامنے نہیں تھے، تو اس لیے یہ جو ہے نا اپلیکیشن فائل ہوئی ہے۔ جو فوری رہا کرنے کی بات ہے یہ قانون کے مطابق ممکن نہیں ہے، قانون کے مطابق ان کی ایک اپیل پینڈنگ ہے، اس اپیل میں جو کچھ ان کو کرنا ہے اس میں بھی انہوں نے شاید کوئی اپلیکیشن موو کی ہے، تو وہ پارٹ آف ریکارڈ بنایا ہوگا، انہوں نے اس ویڈیو کو پارٹ آف ریکارڈ بنایا ہوگا، اس کے بعد فورنسک رپورٹ آئی ہوئی ہے اس کو پارٹ آف ریکارڈ بنایا ہوگا، یا اس میں کوئی ایڈیشنل ایویڈنس کی کوئی درخواست دی ہوگی۔ یہاں پہ صرف وہ جو آبزرویشن ہیں جو ان کو افیکٹ کر سکتی ہیں، جو ان کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتی ہیں، ایٹ دی موسٹ اس کو جو نا وہ اپنا ایکسپنج کیا جا سکتا ہے، اور باقی تو یہاں پہ اور کچھ نہیں ہو سکتا سپریم کورٹ میں ڈائریکٹلی۔ ٹھیک ہے، اس سے پہلے بیان حلفی کی اگر بات کی جائے تو اگر اسی معاملے میں ظاہر یکجا کر کے اس کیس کو جب سنا جائے گا تو بیان حلفی کی کیا حیثیت ہوگی، جو کہ جج صاحب نے دیا تھا اور کہا تھا کہ میری ملاقاتیں ہوئی ہیں جو کہ رائے ونڈ کے اندر کی گئی ہیں ملاقاتیں یا پھر مکہ مدینہ میں ملاقاتیں کی گئی ہیں، انہوں نے کہا کہ مجھ پر پریشر ڈالا گیا، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس بیان حلفی کے اندر جو مندرجات تھے اس کا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے مسلم لیگ نون کو، یا پھر وہ خالص جج صاحب کی ذات سے؟ وہ بات تو اس میں کچھ ایڈمیشنز ہیں، اسے ان ایڈمیشنز کا نقصان تو صرف جج صاحب کو ہو سکتا ہے، یا اس ایڈمیشنز کی بنیاد پہ یہ ری رائٹنگ آف ججمنٹ کے لیے معاملہ واپس بھجوایا جا سکتا ہے۔ جس بات پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو نقصان ہو سکتا ہے، تو وہ اگر بیان حلفی دیا تو وہ سبجیکٹ ٹو کراس ایگزامینیشن ہوگا، جو ایڈمیشن نہیں ہوں گے جس کو وہ ڈسپیوٹ کریں گے، یا تو وہ حصہ کنسیڈر نہیں ہوگا، یا پھر جو ہے نا وہ کراس ایگزامینیشن کے بعد جو ہے نا پورے کا پورا بیان جو ہے حلفی بیان اور اس کے ساتھ کراس ایگزامینیشن ملا کے وہ سارا کچھ پھر جو ہے نا وہ کنسیڈر ہو سکتا ہے۔
ठीक है, और फाइनली अगर मुकदमे को आप देखें, समाप्त होता है तो कितनी हेयरिंग्स के बाद आपको लगता है कि रिलीफ मिल सकता है मुस्लिम लीग नून को, या फिर ये भी बड़ा कॉम्प्लिकेटेड मामला चलेगा जैसे कि एहतसाब अदालतों के अंदर चलता रहा, पहले सुप्रीम कोर्ट ने 3 महीने का वक्त दिया, फिर एक्सटेंड किया, फिर एक्सटेंड किया, तो आपको लगता है यहां पर भी ऐसा ही मामला चलेगा या कोई एक दौरानिया लगता है कि तब तक फैसला आ जाएगा या रिलीफ मिलेगा? देखिए अभी तक सियासी तौर पे भी कॉम्प्लिकेशंस बाकी हैं और ख्याल है कि अपना लीगली भी जो ना कॉम्प्लिकेशंस हैं ये सारा कुछ उनको रिकॉर्ड पे लाना है, और उसके बाद जब रिकॉर्ड पे आ जाएगा फिर देन जो ना बात आगे जो है वो बढ़ेगी, तो इसमें अभी कई महीनों की बात आप समझ। ठीक है, बहुत शुक्रिया कामरान मुर्जा साहब, माहिर कानून हमारे साथ मौजूद थे। सूरत हाल ये है कि फिलहाल अब यकजा करके इन दरख्वास्तों को सुना तब भी गया था, जिसके बाद जज के खिलाफ एक्शन हुआ था, उनको अहदे से बरतरफ कर दिया गया था, और अब सूरत हाल ये है कि मुस्लिम लीग नून जो है इस मामले का जो सबसे पहला मुतालबा मरीम नवाज साहिबा ने किया था कि नवाज शरीफ साहब को फिलफौर रिहा किया जाए, अब इस केस को उसके साथ यकजा करके सुना जा रहा है। बयान हल्फी की क्या हैसियत रह जाती है उस पर अभी तक तो सिर्फ जज साहब की जो ज़ात है उनसे मुंसलिक यह मामला है, लेकिन देखना यह है कि मुस्लिम लीग नून जो इससे रिलीफ लेना चाह रही है वो उनको मिल पाता है या नहीं मिल पाता, या हुकूमत इस हवाले से क्या करती है। यकीनन ये एक बड़ा सवालिया निशान है, और अदालतों की कार्रवाइयां भी इस हवाले से एक सवालिया निशान है कि वो अपने इस मामले पर किस तरह से आगे बढ़ती हैं और ये तासुर देने में कामयाब हो पाती हैं या नहीं, कि तमाम तकाजों को, कानूनी तकाजों को मद्देनजर रखते हुए ये फैसले किए गए हैं। आगे बढ़ते नाज़रीन, कुछ बात करते हैं एफएटीएफ के हवाले से। तो पाकिस्तान एफएटीएफ से निकलने की भरपूर कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान ने बहुत कोशिश की है कि पाकिस्तान के अंदर होने वाले जो तरसीलात ज़र हैं उनके मामलात को रिकॉर्ड पर लाया जा सके। असद उमर साहब इस हवाले से ब्लैक मनी को वाइट मनी करने के हवाले से कोशिश कर रहे थे कि तमाम जो ब्लैक इकॉनमी मुल्क के अंदर चल रही है उसको डॉक्यूमेंटेशन या डॉक्यूमेंटेड किया जा सके, लेकिन उसके बाद वो अपने अहदे से बरतरफ हो गए। लेकिन एफएटीएफ की तलवार वैसे ही लटकती रही और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के इजलास होते रहे, और पाकिस्तान हर जगह पर और हर फोरम पर कोशिश कर रहा है कि वो इस ग्रे लिस्ट से बाहर निकल सके, लेकिन हमारा हमसाया मुल्क भारत जो है वो लगातार इस फोरम को भी अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इस बात का अंदाज़ा इससे भी होता है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने आलमी फोरम अक्वामे मुत्तहदा के अंदर भी एक साइड मीटिंग के अंदर जो कि मीडिया के सामने भी आई थी, और बात करते हुए उनका कहना था कि हम भारत से उनके इलेक्शंस के बाद बात करना चाहते थे, लेकिन एफएटीएफ के अंदर हमें पीछे धकेलने के मामले पर हमें यह अंदाज़ा हुआ कि मोदी सरकार ऐसा नहीं चाहती और उनके पसे पर्दा जो मजमूम अजाइम है वो कुछ और है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के हवाले से नाज़रीन बात की जाए तो एशिया पैसिफिक ग्रुप की जानिब से रवा बरस अगस्त में तकरीबन बेहतर जायजे की कैटेगरी में इंदराज के साथ ही पाकिस्तान ने मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की माली मामलत रोकने के निज़ाम को नुमाया तौर पर बेहतर बनाया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक एशिया पैसिफिक ग्रुप की जानिब से जारी करदा बाहमी जायजा रिपोर्ट में बताया गया है कि पाकिस्तान ने मौसर तौर पर इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की माली मामलत रोकने के लिए एशिया पैसिफिक ग्रुप के 40 में से सिर्फ 4 तजावीज पर अमल नहीं किया। अक्टूबर 2018 तक की कारकर्दगी की बुनियाद पर तैयार करदा रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने सिर्फ मालियाती इदारों की राजदारी के कवानीन के मामले पर मुकम्मल अमल दरामद किया, जबकि 26 तजावीज पर जुजवी तौर पर और 9 तजावीज पर बड़ी हद तक अमल किया। मस्कूरा रिपोर्ट पेरिस में 13 से 18 अक्टूबर तक होने वाले एफएटीएफ के जायजे इजलास के एक हफ्ता के कबल जारी की गई, जिसमें यह कोशिश की गई और इस बात का तयन किया गया कि पाकिस्तान बदस्तूर ग्रे लिस्ट में रहेगा या ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। भारत इस हवाले से मजमूम अजायम रखता है। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने भारत के अजायम जो है उनके हवाले से कहा है कि भारतीय वजीर दिफा का जो शर्मगेज बयान है वो हम मुस्तरद करते हैं। भारतीय रिपोर्ट के मुताबिक 1 अक्टूबर को राजनाथ सिंह ने कहा था कि एफएटीएफ दहशतगर्दी की माली मामलत पर पाकिस्तान को किसी भी वक्त ब्लैक लिस्ट कर सकता है, और इस सिलसिले में तर्जमान दफ्तर खारजा की जानिब से जारी करने बयान में यह रद्देअमल दिया गया कि भारतीय वजीर दिफा का बयान पाकिस्तान के इन खदशात की तस्दीक करता है कि भारत अपने मजमूम मकासद के लिए एफएटीएफ के इजलासों को सियासी रंग देने की कोशिश कर रहा है। आगे बढ़ते नाज़रीन, कुछ बात करते हैं जजेस की। तो दुनिया भर के जो जज हैं वो अपने अहदे के साथ बड़े मुखलिस रहते हैं। यहाँ पर एक ऐसा वाकया पेश आया है जो कि शायद अजीब भी कहा जा सकता है कि अगर मुलजमान को बरी किया गया है और जज साहब ने अपने आप को गोली मार ली है, और वजह ये बताते हैं जज साहब कि मुझ पर दबाव था जिसकी वजह से मैंने मुलजमान को बरी किया, लेकिन उन्होंने खुदकुशी कर ली है, इस पर एक रिपोर्ट है, मुलाहिज़ा कीजिए।
थाईलैंड के जज ने दबाव में आकर मुजरिमान के हक में फैसले देने के बाद खुद को गोली मार ली। गैर मुल्की खबर रसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक थाईलैंड के सूबे याला की अदालत में जुमे के रोज जज खानाकोरन ने मुजरिमान के हक में फैसला सुनाने के बाद अपने सीने पर पिस्तौल रखकर गोली चला दी। रिपोर्ट के मुताबिक जज ने गोली मारने से कबल कमरा अदालत में मौजूद अफराद को मुखातिब करके कहा कि मुजरिमों को बरी करने के लिए साथी जजों ने दबाव डाला, मैं अपने हलफ की पासदारी नहीं कर सका, इसलिए इज्जत से मरने को तरजीह दूंगा। गोली लगने के बाद अहाता अदालत में मौजूद अफराद ने फौरी तौर पर जज को अस्पताल मुंतकिल किया, जहां डॉक्टर ने सर्जरी करके गोली निकाली और फिर उन्हें इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में दाखिल कर लिया। डॉक्टर्स के मुताबिक जज की हालत खतरे से बाहर है। थाईलैंड के अवाम ने जज के साथ इजहार यकजहती करते हुए अदालत के बाहर फूल रखे और खानाकोरन को यकीन दहानी कराई कि वो उनके फैसले और इकदाम को अच्छी तरह से समझते हैं। अदालत के तर्जुमान की जानिब से जारी एलामिये में कहा गया है कि जज ने अपने जाती मुआमलात की वजह से ये कदम उठाया। खाना के इल्जामात पर एक कमेटी बना दी गई है जो तहकीकात करेगी और अगर कोई मुलविस हुआ तो उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। नाज़रीन, टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करके दुनिया की बहुत सारी चीज़ों को आसान बनाया जा रहा है, वहीं पर पुलिस भी कोशिश कर रही है इसका अच्छा इस्तेमाल किया जा सके। तो चीन की पुलिस ने एक ऐसा इस्तेमाल किया है जिससे तकरीबन 13 साल तक छुपे रहने वाले दहशतगर्द को या एक मुल्ज़िम को पकड़ा गया है। इस पर एक रिपोर्ट है, मुलाहिज़ा कीजिए। चीनी पुलिस ने ड्रोन की मदद से एक ऐसे मुजरिम को गिरफ्तार कर लिया है जो लगभग 17 साल से मफरूर था और किसी भी तरह पुलिस के हाथ नहीं आ रहा था। सोंग जियांग नामी मुजरिम साल 2002 में चीनी सूबे सिचुआन के एक कैंप से फरार हो गया था। उस वक्त सोंग की उम्र 63 बरस थी और उस पर मुकदमा चल रहे थे। अब उसे सूबे यूनन के इलाके योंगशान काउंटी से गिरफ्तार किया गया है। ये इलाका उसके घर के करीब है। चालाक मुजरिम सब्जे में घरे पहाड़ी इलाके में एक तंग गार में रह रहा था। बास शवाहिद की बिना पर माह सितंबर में पुलिस को उस इलाके में मुजरिम की मौजूदगी की इतला मिली थी, लेकिन ये जगह दुशवार गुजार और नाकाबिले रसाई थी, इसीलिए पुलिस ने पहले ड्रोन भेजने का इरादा किया। मामूल की परवाज के दौरान ड्रोन ने एक मंजर में सोंग को देख लिया। इसके बाद पुलिस की तीन पार्टियों को वहां तैनात किया गया, जिसके बाद मुजरिम को हथकड़ी लगा दी गई। दिलचस्प बात यह है कि गिरफ्तारी के खौफ या किसी और वजह से सोंग एक अरसे से यहां मुकीम था और बरसों किसी से गुफ्तगू न करने के बायस उसे बोलने में शदीद मुश्किलात का सामना था। उसे खवातीन से बुरे सलूक, तशद्दुद, बच्चों समेत उनकी स्मगलिंग के जुर्म में गिरफ्तार किया था, लेकिन उस पुलिस ने एतराफ़ जुर्म से इनकार कर दिया था, जिसके बाद उसे एक कैंप में रखा गया जहाँ से वो फरार हो गया था। ये थी आज के बिग सेवन की अहम स्टोरी और अपडेट्स। मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।